वेलकम टू कराची, पाकिस्तान का सबसे बड़ा और जिंदा दिल शहर। ये शहर कभी कोलाची नाम का एक छोटा सा मछलियों का गांव हुआ करता था, मगर वक्त के साथ ये एक मशहूर बंदरगाह और बिजनेस सिटी बन गया। रेलवे और पोर्ट्स ने कराची को पूरे मुल्क से जोड़ दिया और यहीं से पाकिस्तान की इकोनॉमी ने नई राह पकड़ी। आज कराची में हर रंग और हर कल्चर के लोग रहते हैं, जो इस शहर को जिंदगी से भर देते हैं। यहाँ के पार्क्स मसरूर जिंदगी में सुकून देते हैं, जबकि शहर की सड़कें दिन रात चलती रहती हैं। जिन्नाह इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची को दुनिया के कोने कोने से जोड़ता है और हर रोज हजारों मुसाफिर यहाँ से सफर शुरू करते हैं। क्लिफ्टन बीच पर उठती लहरें और ठंडी हवा इस शहर के शोर में भी चैन का एहसास दिलाती हैं। कराची सिर्फ एक शहर नहीं, ये मेहनत, उम्मीद और नए ख्वाबों का नाम है।